देखिए हाल ही में लोकसभा का चुनाव संपन्न हुआ परिणाम आए एक नई सरकार बनी पहले मोदी सरकार हुआ करती थी अब एनडीए की सरकार आई विपक्ष अब पहले से बहुत अधिक आ, मजबूत वहाँ लोकसभा में आ, बना हुआ नजर आता है राहुल गांधी जी विपक्ष के नेता बने हुए हैं और हम नए सिरे से हमारे संगठन को और गुजरात में कैसा मजबूत बना सकते हैं उस दिशा में हमने प्रयास शुरू कर दिए हैं चुनावों को समय है विधानसभा का चुनाव तो अब तीन साल के बाद होगा बाकी के चुनाव अब आएंगे लेकिन हम अपना ये जिम्मेदारी समझते हैं कि अभी से हम धीरे धीरे कर कर संगठन मजबूत करें लोगों के साथ हम और अधिक सक्रिय होते हुए संपर्क बनाएं। उनके मुसीबतों में हम उनके साथ खड़े रहे उनके प्रश्नों को हल करने के लिए हम अपनी आवाज़ उनकी आवाज़ के साथ मिलाए यही इरादा लेकर हम चले वैशाक्षी के, वैशाक्षी के है। ये तो आपको अच्छी तरह से याद रखना होगा कि 2014 में मैं ये एक वाक़ मेरे नज़र में आया था कि भारतीय जनता पार्टी ने एक समय कोई इश्तहार निकाला जिसमें भाजपा सरकार इस तरह से बात कही गई और मिनटों में वो बदला गया और उसे मोदी सरकार कहा गया तो दस सालों तक के भारतीय जनता पार्टी की सरकार नहीं थी हिंदुस्तान में उनके सांसद रहे होंगे उनके आंकड़े रहे होंगे लेकिन वो सिर्फ आंकड़े थे सरकार तो मोदी की थी वो भाजपा की नहीं थी और अब मोदी की सरकार नहीं है अब वो बन गई है एनडीए की सरकार क्या भारतीय जनता पार्टी के संसदीय दल ने उनका चुनाव किया था वो तो एनडीए के गठबंधन में वो जो तमाम दल थे उन्होंने पहले उनको उनका चुनाव किया वो एनडीए की सरकार है जिसमें बैसाखियों के ऊपर आज वो बने हुए हैं और एक कमज़ोर प्रधानमंत्री है बोलने में माहिर है जोर जोर से बोलते हैं लेकिन वक्ता ये प्रधानमंत्री ये ऐसा कोई रिश्ता नहीं रहता है वो तो दिल, चाहिए, दिल बड़ा चाहिए बोलने में कितनी भी बड़ी बात करे लेकिन दिल अगर छोटा है सोच अगर संकीर्ण है तो उससे मुल्क मजबूत नहीं बनता आंदोलन तमाम स्थानीय विषयों पर हमारी स्थानीय इकाइयां तय करेंगी कि कौन से मुद्दों को लेकर क्या करना है हर बात पर आंदोलन नहीं होगा कुछ प्रश्नों पर चिट्ठी लिखेंगे कुछ प्रश्नों को लेकर जाकर मिलेंगे कुछ प्रश्नों को लेकर संसद और विधानसभा में लड़ेंगे कुछ प्रश्नों को लेकर सड़क पर उतरेंगे मोरबी जिला ने विस्तृत कारोबारी न बैठक हमारा ગુજરાત કોંગ્રેસના પ્રભારી શ્રી મુકુલ વાશ્વિકજી અને એઆઈસીના સેક્રેટરી શ્રી સંદીપજીની ઉપસ્થિતિમાં મોરબી જિલ્લાની કારોબારીનું આ બેઠકનું આયોજન કરવાનું હતું કર્યું અને આ બેઠકની અંદર મોરબી જિલ્લાના છ ઠરાવો અમે કર્યા છે છ ઠરાવોમાં પહેલો ઠરાવ અમારો એ છે કે મોરબી જિલ્લાની અંદર દિવસે દિવસે કાયદો અને વ્યવસ્થા હવે કથળી ગયેલી છે એના માટે અમારે સરકારને કે રાજ્ય ગૃહમંત્રીને જે કાંઈ રજૂઆતો કરવાની થતી હશે તે તમામ પ્રકારની રજૂઆતો કરશું અને બીજો ઠરાવ અમારો એ છે કે મોરબી નગરપાલિકાની અંદર જે આ કરોડો રૂપિયા ભ્રષ્ટાચારની જે વાત કરે છે અને અહીંયાના ધારાસભ્ય મુખ્યમંત્રીને પણ ફરિયાદ કરે છે કે ભાઈ અહીંયા આવડો મોટો ભ્રષ્ટાચાર થયો હોય એની તપાસ કરાવવા માટે આજથી હુદી કોઈ પણ પ્રકારની તપાસ કરવામાં નથી આવી અને આવનારા દિવસોમાં મોરબી નગરપાલિકામાં ક્યાંય પણ આવા ખરાબ કામો કે ખરાબ રોડ રસ્તાઓ કે ગટરોના ક્યાંય કોઈ પણ પ્રકારના પ્રશ્નો હશે તો અમે તાકાતથી મોરબી નગરપાલિકા સામે લડશું